टू ओए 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 मैं कुछ हां 3 रुपए माश भर रहा जल्दी जल्दी वो आ वने जिन्ने सौदे सिटे ये यार मैं को पानी पिलाने गुजर में दिन पटेने गुजर हां ओए को तरीफ है ई वैसा पिस्तौल दिए सारा पिस्तौल है जो था को मारे पता है ये मतलब उत्तो जी में बांध के तले रोशनी में वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज सारी वीडियो की स्टार्टिंग एक नवे अंदाज नाल थी पे पीछे दे पास क्योंकि आज का माहौल ना बड़ा कमाल दा है लेकिन अगे मतलब इवें चुप थी आज में शां फान नाल थी पे क्योंकि शुकार ना आज इवें सारे देहात काम दी करके मौसम बड़ी खड़ी है अंधार ही आंदा खड़ा है हवाई घुली खड़ी है इवें नॉर्मल तो उनके बाद फुल बदल ही बढ़ चुका है मतलब आज तक कुछ है सही के बार चिटके निकता खड़ा है त्री है गाल ही के निकले वाल तो देखने दी कमाल दी गाल है पिछों में माहौल आप प्यारा करके दे पहुँचो अंधार गुला खड़े बदल बेड़ा खड़े उम्मीद है कि आज बारिश आसी में नहा कि मैं घरों बाहर निकता उनके पहले सुता प्यारा गया था उनके बाद इतनी देहात मौसम की इतनी प्यारी करके बड़ी खड़ी आई तो वलाद जरा सारी मतलब आगे पीछे गर्मी होती जन मौसम प्यारी बढ़ वजे सारे देहात बाल वन गए में सड़क निकल गई में इंजॉय करें हाल ही सेबू अस्सलाम वालेकुम का सेब खाना क्या बताएं गन्ने मौसम आ गई है कच्चा आ गया खाने वाले इडो कमाना गुड़ी खाया अच्छा फुल लुद्दे पानी में प्यारा कर मौसम बड़ी खड़ी है इन्ना मौसम आ गई है हाल दा कमान दी में एक आगली वो कमान दे एक आगली के ध्यान वो एक आगली सारे बाल खा गए दियात दे कित्था आ गए जुलकार कमान दी मौसम आ गई है तवाल वाल भान क्यों है भान के साथ तो आज वीडियो बड़ी मजेदार शुरू थी मना लिए तो हूँ थोड़ा चिटका निकता खड़े हूँ में होले होले चिटका लुक गए हूँ सूरज लुक गए हूँ कोई आखिरी काम दी ठंडी ठंडी हवा को लिखड़ी क्या मज़ा आता खड़ा है तो आज सारे नाल रवा है तो बड़ी माहौल ही खाने वाले हैं आज लोग वैसे सारे देहात वाले आते हैं कि बारिश आवे बारिश की तो बहुत सीखते हैं लेकिन आज उम्मीद है कि बारिश आसी दुआ करें हैं इंजॉय करें अग भी गाँव फिरते हैं मौसम की बड़ी खड़ी है मैं तेरे को माहौल दे बारे पूछा पिया ये अंधार हवा चस लेनी पई है हवा चस लेनी पई है से तू क्या खाना बताएं इधर देखा है अंधार चस लेने पना ना ये पहले दे ध्यान ए अंधार गुलिया करे हुन ए अंधार बस इना दी जोनियो का मैं बाल थी क्या अनार खांदा बताएं कच्चे तो तू नाल ना घेर में यादा अच्छा जवाद किथे है कोटदुलांग है तो हूँ दे पाओ सो इतो को प्यार कर इडे दे खाए हूँ दे दिया वाय माहौल इतना खूबसूरत करके हवा गुली खड़ी है बड़ा प्यारा करके माहौल बढ़िया खड़ा दुर्गासी ऊपर ले यार को पूछा ऊपर ला ओ यार चुअर का वजन भी है ओ मतलब इतो सामने दे पासो ता ए सुरका देन अनार वाला चुअर पड़े दो आज मौसम जो 18 बजे सारे देहात बाल वाला घरों बाहर निकले हुए में सीधा कोई कुटे ने आगे गर्मी होती चलो घर पाए रहने तो ये वजह को तो हूँ वीडियो बदन क्योंकि बुजुर्ग एक अनार बजाने वाला साच वरन पटन वाले तो ये पर बदे वीडियो हाल क्यों वीडियो बदे वे हां तो तू सा गाने बैठा काना मैं गानी बैठा मैंने किसी गाने उन किसे बता है तो तू क्यों बैठा है एक वो है आप पढ़ हां तो कौन पार्टी थी दुर्गा पार्टी थी ते वीडियो कौन बदन ओ ते ए अगु पूछे बगैर ना बैठा करो वीडियो बदन ओ एक को छुआरे बचावन वाला तो लेकिन ए यके मादर वाला मंडी बदन पूरा एक पट्टी बदन मैं घूमन पता लगे जो वीडियो बदन मैं चलो बन्या देखा हाल क्या थिया बदे हां ओए क्या थी आवत है सिबो इरिया क्यों वीडियो बदे वे क्यों वीडियो बदे आवे मैं पूछा क्या हिमी जुत्ती दा बोला चावा बगैर था चोरी करने वाल नाल भिड़ता पे तोरा बदमाश ने बेड़ा खड़ा दो कमलियां गुड़े मरे हुन तू हुन अनार वापस जेरे पटेज गन वापस तनी थी हुन ता मरे छो तू थजो ना गुना पटने में आ
अच्छा मैं तू है कि मैं कह नहीं पट्टी खड़ा मैं धी 14 कौन मैंने पट्टी ए खड़ा है मैं कोई नहीं नहीं पट्टी खड़ा दोनों तू हुन अगू ते पटना ना वनी पिया ठीक है ओके चक्कर वहाँ सही है ये हाँ बस छोड़ दे ओ पीछे लग बदल इधर इतनी काम दी करके प्यारी करके मौसम बड़ी करिए इंजॉय करो कहे ना भला भीड़ दे लड़ते बदन चोरियां में खुला गए और देखो तो पकड़ी खड़े मावान की छुड़वावा जल्दी क्या करें दे बदिया मैं पानी दिया पूरी देर मैं को पानी पिलाने गुजर में जी ना पटने गुजर हां छोर मेहनत करें दे वाला उनके पूछे बगैर तो क्यों पट्टी वे तू एक दे पिछो लग दे पिछो मांगू ले थकना मी दू पिछो शुरू थी गन जम भी में करे यार कोई पकड़ तू सा ना खासो दुर्गा ठीक था आधा पाए यार एक दफा अगर दू दफा पक्के हां मैं आगे पाट के दितन यार रूम में यार बटी दे कच्चे खड़ा में यार तेरे दिन में चाचा कहीं बैठा अब यार बैठे अंदर बैठो नहीं कैसे पटे नहीं निकल तू क्या है तू कि तेरे भिरा पट गन मैं का नहीं पिटा इडिया में मरे जन्ना कूड़ मरे ने कसम आपको किराड़ ही नहीं हो चलो हुन इना को माफ कर दे अगू ते ना पटे ठीक है हुन नहीं भिड़ना हुन भिड़ना नहीं अगू ते कहना पटे ठीक है हां क्या की थी हां तू वाला ओ अनार साकन बड़े बड़े ओ मिसाल है कि हाथ कोई देवे तो सब बाहर नाल चेक ओ शोदा एक पार्टी दे तू वाला शुरू थी गए यार मां के एक दफा यार पखावन दी एक दफा पाकन दी तो मी ना हुन ए लगता है कि कच्चे में निक्के में यो जरा में फेंगने दी कर पाट को ना हुन तेरा तू पट्टी खाना में खावन दा आई नहीं जुत्ती दा पोला मारा ही दो शैतान हुन कोई ना गल कर रही लचड़े नहीं आगो यार दोस्त इना दा मनेप करवाने के ए भला हुन भीड़ दे रासन जुलकार अगर ओ आखन के अगू ते ना पटे सो मनेप करने वाल ठीक है मनेप जा रहा आ इडिया फिदान हो रे तुरंत यके जाओ पर मनेप करूं चा भला तू सब भीड़ दे रासो एदी मौसम एंजॉय करनी वाल तोडे जेड़े चल अनार बाद के चलो इडिया हां ए गलकड़ी पाडू ओए पहले बात कर ए तू अगू ते अनार ना पटे नहीं पूछे बगैर ए आक्सी पटे से ना हां ठीक है चल गलकड़ी पाओ हां हुन इदे नाल पा सेबू तू ना पटे से ना अगू ते पा गलकड़ी पा चल बस ज्यादा हूँ ऐश मुशुक नहीं चाहिए वाल ए दानों को पा यार दानों ओए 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 बस ठीक है आओ जलो तो हूँ दिल दें तो कोई गाँव का माहौल चेक करवाने कि इन्हें मने तो ठीक है आज ये जी खूबसूरत मौसम है ठीक है मेरे को पता लगे था एक बार वो कुटे ना आगे ज्यादा भीड़ दे तो मेरे को पता लगे मैं कि जल्दी जल्दी छुड़वे नहीं है तो पता सारे देहात के बाल ना ये भीड़ दे बड़ा बड़ा तो ये जी प्यारी माहौल मौसम है असा ये तो एक बी आई में शुगर लिखाऊँ ये जरे सामने यके खड़े था इन्हें तो आप पता लेने पे मुकाबला क्या है कि स्पीड देते हैं कहनी ज्यादा स्पीड ठीक है रेडी वे यके तो मैं वेदा पे अगो खड़ के जरे मैं 1 2 3 गो करे सा तुसा यके मतलब एक दफा भजने में डू करके देखिए ज्यादा ना गिरता ओके मैं जल्दी जल्दी पहुंचता भला तो ना गिरता ओके खड़े रहो वाली तो इतना कितना भजना है थोड़ा वांडा थी वञो वांडा रेडी वे तो दोस्तों हूं असां ना गिंदे पाए कि कौन को बेहतर पैना मुकाबला छुड़ते पाए चलो ए पहले मैं जरे 1 2 3 गो करे सा तो भजने में ठीक है तो हूं पहले तो भजते पर जुलकर हसीब ते फिजान चल ए 3 और भजते पर दे दे कौन जीतन ए 1 2 3 गो चल कमिंग वाह कौन ओए मैं कुछ चाहते वे ओए हुन ए मतलब तो ए हुन मैं नहीं आख सकदा कि कौन जीता लेकिन 3 मैं को समझ शुरू करनी है ए हुन विवार दसेसन के इना जो पहला तो लेकिन तू साडू पता नहीं दिलवर तू अगवा ना पिया में मेरे को लगता है थोड़ा तू अगवा ना पे तू तो भला ही चलो विवार देख के वो सेशन के पे कौन पहला नंबर दे ठीक है तवज्जो ना लिखा है सारे देहात में दिल नहीं दुकाने जेरा पहला नंबर दे वो डिसाइड ठीक है इन्हां दी आपस में लड़ाई थी गई है सामने दे ए सब मेरी टीम है उडा लूना दी टीम है वेलकम टू बैक दोस्तों बासी में थोड़े की में कज़न आ गए उनके बट्टा सट्टा वगैरह टाइम थोड़ा गुजर गए हाँ उन्हें पास सारे छोर सारे वेट करें भाई मौसम बड़ी कड़ी मैं छोरों गए मैं कि जल्दी बड़ा एक फेरा लेनी है पूरा एक गाँव दा है विजिट करें चास देनी है वेट की दिखाना करें एक छोटा गया लग गए बैठे हुए यार नाराज था बैठे होते इतनी देर वेट करना पाएगी अच्छा मैं आजकल क्या सुनता खाना तुम्हारे बारे मैं सुनता खाना तुम आतिफ से आम पटे ने खड़े हुए हां खाना ए उते चढ़ गया ना हां मैं ए में कोई छोरा आम दितन हां ए दू ए तेरा पिड़ा बता पाए बना मियां ए है हां ए है एक चढ़ गया ना एक दी मैं हले ना आम ते एक पट्टी त्राए थी ओ एक पट्टी
अच्छा उत्ते चार दे हले काय मत खाना मिया उत्ते हैक सिबलेक उत्ते पटी जक मा उत्ते पटी में दू तले गिरे पे एक दान गुडी ते में काप यार ओ आधे आते फादे ओ आधे डेली दान जवाद होंदे यक तेरा भी राह होंदे यक होने पाट मैंने दू छोटे जे बूटन मुकई खड़े सच खाली दा भेंजो आज धंधार सा आए खड़े से सही के भेंजो तले गिरे पे यार ना पटन का कर हे करे हम खट्टा भी आओ कलमी वगैरह के रहे हैं खट्टा हम तो खा वेंदे वे उंदे पिछो इतनी मुकाला चाहंदे वे मरे आ बाप अच्छा मरे ने क्या बात तो मैं तू ते गाल पहले ना पहले गाल किता कोना सी कुश्ती दिखेंदे वे हां आज मौसम बड़ी खड़ी है अच्छा और आली था ना दुलदे पे तो खड़ रही थी सीबुक से ने आज कुश्ती लेने आज खो से दे सीबुक भी ने आज दुल करते सीबुक उते ठीक है 1 2 3 गो ए रे है बाजा हाय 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 ये नमूना जगह दिखा प्यारे वो इतनी खूबसूरत मौसम हर पास में प्यारी करके बड़ी खड़ी है इधर दिखाई पर वदे कोई हाथ खिड़ा भी उगो पाए वणनी है ना जुआंदा पे मैं तो कोई आखने में पाए वणी तू पाए वणी ठीक है 4 बकरियां नाल सारा जवान छुट्टा आंदा एक दफा लानत आ अगे तो मैं था चलो गर्मी होंदी है इतना ते तू बकरा 4 बजे छुड़ने 5 बजे छुड़ने आज तो पूरी दिहार करी सूरज दा शिकल गानी से डिठा इतना ठंडा रही है ते बकरा हूं चढ़िया रही सन क्या दस हाँ लोग ने कमान दे छोड़ी ते उनको थोड़ा वक्त ही छड़िया में क्या थी मैंने वक्त ही रेट थी अरे काम पाएगा कोई क्या काम पाएगा सौदा गिना गया ए प्यू तक मोबाइल कैसे पर गिना दी थी अस्सलाम ने ए प्यू तक मोबाइल कैसे पर गिना दी थी बकरा टाइम दे छड़ना है हां तो भला टाइम दे क्यों नहीं छड़िया टाइम दे हां मैं सौदा गिना गया सौदे कितना सफर है दुकान में मिलना ए 1 किलोमीटर है 1 किलोमीटर दा चौका टाइम लग वैसी अगर कितनी बजे चढ़ना होना है अगे 3 बजे कैस पर वधिए कोई बंदा मेरी गाल न मने सी वो को पाए वैसे एक दफा और एक जी में वो को पाएगा हां ए हुन मेरे को बदमाशी कोई कर नहीं सकता हुन तो वन बकरा चेड़ बाई छोड़ के गाने का मजबूर जवानी मेरी है तो हुस्न दा शाह ते को क्या परवाह तू खुश वस्ते विच गैर आंदे सारी झोंक तबाह ते को क्या परवाह लगदा टिक टाक दे वैसे लगे पे उथा मैं शहरो शहरी कुछ करना होना अच्छा शहर के बगैर तेरे मैं कै को देखा तू नजर दे मैं जय को देखा मजा त देखण दा तां शाकर जे तू मैं को देखे मैं तय को देखा आज दोस्तों दिहार यो जी बड़ा उथा बचुआर भिड़े खड़न ये के इतरी आई देओ जुलकर भाज गया मेरे हथे तू मैं कन भिड़ा बड़े प्रिंसिपल को बापू असा बकरा के जाने उठो हां असा बकरा पोया कमा पर लेला गई है कि दफरा लगा ठीक है भिड़ा तेरा उठा खड़ा ठीक है और तो मंदे करदा ही नहीं था पसा कोई भी था को तमीज है ई वैसा पिस्तौल जे सारा पिस्तौल है जो था को मारने से खिलाने रात इंसान तक तो ते को कोई गाल की जैसी ते तू सब बकरा उता कमान तेरे दादे दा या तू को हटकण पाए गए मजाक आई कोई ना मजाक नहीं उठाओ तो तू रात कह दी कसूर है हां यार जुआन लते मंदे शुरू बकवास मरेंदा ओए तमीज का नहीं पागलो छोरे बाल को धवा दीते वे इतना लोग से तनु पाला लगा खड़े उए बहुत मुंह तो उए तरह क्या खड़े धवावण दा अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है तबीयत से ठीक है नादर बर्फ देना खड़ा आज इतनी मौसम इतनी क्लियर है मंदी बंदे मारन दे चक्कर खड़ माशाल्लाह कितने दिए नादर हां 3 रुपए माशाल्लाह सही देना खड़ा सही नहीं देना खड़ा बस जल्दी देवल साग सो दे जल्दी आवल रेस्टोरेंट का नाम है लाजपाल एनसी एंड पेट्रोल अच्छा ते क्या ठीक है तर हाँ क्या रहती तर गोरा तासा पहुंच जाए इस टाइम दुकान दे ऊपर सामने दे दे पे उसको दुकानदार हो सामना उठा लेना खड़े ओ बर्रा जल्दी जल्दी वो आ वने जिन्ने सौदे तो मैं जल्दी निकल दिया ठीक है आ वने दुकानदार आ चुका है चल हमारा के गए और रिकॉर्ड दुलांगा अच्छा दुकानदार ए पूछे सारे 100 दी कितने चाहिए क्या चीज 100 रुपए दिखाना बस 100 किलो के में किलो है 200 रुपए तो 100 रुपए दी बहुत सारी आती में पता आधा किलो को ज्यादा आती है ना जल्दी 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 सटे ये हाल ही दा ग्री 80 जे चाहता क्यों पाए अजन पूरी कह नहीं थी
घणी ये 99 रुपए जी 100 रुपए एक होए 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 1 रुपये ही उत्ते चैसी चल ओके ठीक गया ये वो आ गई 100 रुपए की खाना पैसे दूँ पीछे देख रहे होंगे अड्डा जनाबाद मतलब डा चौक तो अस हम जल्दी जल्दी सो देखें कि जवाब साढ़े पे तो खंड चाहिए वधाए तो हम जल्दी पाए घर वाली साइड में जल्दी जल्दी पहुँचती हैं उसके बाद जल्दी जल्दी जवाब लेफ्ट गो ओके जल्दी जल्दी घाट बतानी वाला मरा है ना पे दोस्तों एक तो कोई मैं देहात में ए दिखा ला नमूना तो चेक कराए 1 2 3 गो ए दे पाओ ई झा दे ये जवाब क्या थी खड़े पता नहीं ये मतलब उत्तो जी में वन के तले रोशनी में तले जी में ढांदी पियो इमें रोशनी दी कार क्या खड़े चेक करे कमेंट दसाई क्या मसला है तो कोई बड़ी बात है सामने दे पे उसके ये जा दे छुआर बैठन थे खटड़ी दे उते ये वन के नो पे रहे तो खटड़ी का हाथ के मोबाइल चलाने पे तो बकरा का नहीं पता मरो थोड़ा मोबाइल में छिकवे सा इधर खटड़ी का हाथ के सुते पान छेड़ी बकरा बचड़े आए अगर उन कमा दे ना होया तो वाल वो आबादी मोख्ती मद्दी है मजे चाहो अब मुर्दार और लोधा दम पाए साण की मरे ज्यादा सिर दे रख दिल दे गार राती सुम अगु ते तुम अले दे सुम अगे अले सुम दे लेके हुन दो खटियां दे एक खटी दे पैर होसी बई दे सिर होसी ठीक तू मरे अगे है 100 रुपए दी खंड वला तू मरे यकी मुकावनी छित्ता दी में घर मान के वाला अब्बू आखसी मत तू लेना वाल पूरी ना सही तू वाला देसे घर वेले इतनी दी चांदे तो 100 रुपए दी आंधी चौकी है वो तो डिसेंट तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी उम्मीद है पता क्या नहीं लगी तो कहने लगी अच्छा तो सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो जह तो बस को दबा दो जल्दी जल्दी दबाओ हाँ नेक्स्ट वीडियो साथ मिले तब तक के लिए आहा आहा होए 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 वाला वाला एक दफा रब दी जात तू डर ना कर मगरूरी ओए होए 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 अच्छा तेरा प्यार ते साडी जन मजबूरी है ओए होए यार बनावन आया ढोला कशे ना दे हां दो ना यार बनावन आया खेल बड़ा के ना कशे ना रे आदि मरे वाल मुकाला यार बनावन दे कशे वाल बनावन क्यों है दे धक्के ना दे यार नेक्स्ट में साथ में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ गुड बाय